देखिए दोस्तों, बजाज की सिटी 100 है 2017 मॉडल। गाड़ी के अंदर अभी मैंने क्लच प्लेट का काम किया है। अगर यहाँ देखें तो पैकिन अभी लगा मिलेगा आपको, बिल्कुल ग्रीस का मैंने इस्तेमाल किया इसकी पैकिन पे। गाड़ी को अभी मैंने जस्ट फिट करके चला के देखा तो गाड़ी के इंजन से आवाज़ आ रही है। क्यों आ रही है, क्या वजह रही होगी, वो आपको इस वीडियो में बताना चाहूँगा। साथ साथ मैंने इस गाड़ी में अभी नया क्लच प्लेट और क्लच जो है इसकी हब मैंने चेंज की है। सेंटर ठीक था, सिर्फ हब के अंदर थोड़ी प्रॉब्लम आ रही थी। अब ये प्रॉब्लम कहाँ से आई, असल में होता क्या है, जब तक कोई भी चीज़ को हम पूरी तरीके से पार्ट नंबर का देख के नहीं लगाते फिर हमें प्रॉब्लम आती है। इसीलिए शायद हमें ये दिक्कत आ रही है कि हमने पार्ट नंबर को ठीक से चेक नहीं किया। अब सबसे पहले गाड़ी स्टार्ट करके और थोड़ा आपको आवाज़ सुनाना चाहें कि किस तरीके से आवाज़ आ रही है, फिर आपको दिखाते चलते हैं। देखिए गाड़ी स्टार्ट की है, आवाज़ को थोड़ा महसूस करिए। शायद मैं आपको सुना नहीं पा रहा हूँ, बिल्कुल हल्की सी किनकिनाहट की आवाज़ आ रही है। क्यों आ रही है, फटाफट इसके ऑयल को खोलता हूँ और मैं क्लच कवर को इसके खोल लेता हूँ, फिर आपको दिखाता चलता हूँ कि असल आवाज़ ये आ कहाँ से रही है। आपको भी अगर ऐसी कभी प्रॉब्लम आए, हो सकता है आपसे भी ऐसी गलती हो जाए, तो हम आपको बताना चाहें ये प्रॉब्लम ठीक कहाँ से होगी और क्यों आ रही है। फटाफट इसको ओपन कर लेते हैं। देखिए क्लच कवर ओपन किया, अगर अभी आप देखें तो हमने क्लच प्लेट और इसके हब को नया लगाया है। फटाफट इसके क्लच कवर को ओपन करके इसका रूटर खोल के और बाहर निकाल के असल प्रॉब्लम दिखाते चलें, ये प्रॉब्लम कहाँ से ठीक होगी। देखिए क्लच प्लेट को बाहर निकाले हैं। अभी क्या है, इसके जो हब को चेंज किए थे, सिर्फ इसके हब को निकालेंगे। असल प्रॉब्लम जो है ना वो यहाँ से है। ये इसका हब निकाल लिया और क्लच प्लेट देखें अभी बिल्कुल हमने नया लगा के रखा है। अब इसका देखिए पुराना वाला हब देखिए यहाँ पे कितना ज़्यादा उठा है, और थोड़ा इसको देखिए अच्छे से फोकस करके, आपको ऊपर के देखने को मिलता होगा। सेम क्या है ना, इसी की वजह से प्रॉब्लम आ रही थी। इसको जल्दबाजी में मैंने देखा नहीं और मैंने ऐसे ही हमने फिट कर दिया, तभी इस गाड़ी से इस तरीके से जो है ना क्लच से साउंड आ रही है। फटाफट अब क्या करेंगे, इसी नंबर का पार्ट नंबर का सेम मिला के तब इसके अंदर फिट करते हैं और फिट करके तभी आपको आवाज़ सुनाते हैं क्या आवाज़ ख़त्म होती है या नहीं। तो दोस्तों फाइनली हमने क्लच हब को इसके चेंज कर लिया है। अब आपको मिला के दिखाएं तो देखिए ये सेम है, जिस तरीके से आपको हम दिखा रहे हैं ये बिल्कुल सेम है। और उस टाइम जो हमने लगाया था तो जल्दबाजी में हमने चेक नहीं किया और ऐसे ही लगा दिया। तो जो वो हमने लगाया था वो डिस्कवर 100 सीसी वाला था, लेकिन ये स्पेशल प्लेटिना का ही है। इसको देखिए ऐसे करके जब आप मिलाएंगे तो ये सेम तरीका है। अब हमने जल्दबाजी में उसको लगा दिया था, इसी वजह से ये दिक्कत आई थी। अब फटाफट आपको फिट करके ये दिखाना चाहें कि इसको चेंज करके और क्लच प्लेट को लगा के गाड़ी के अंदर से जो आवाज़ आ रही है वो ख़त्म होती है नहीं। तो याद रहे जल्दबाजी में थोड़ा पुराने पार्ट्स को मिला के लगाएं, मुझसे तो ये गलती हो गया। फिलहाल अगर कभी आपको भी ऐसी प्रॉब्लम आए तो अपने किए हुए काम पे जो काम किया उसको थोड़ा देखना चाहिए, कहीं हमसे तो कोई गलती नहीं हुआ है। और फटाफट इसको क्लच प्लेट को फिट कर लेते हैं और फिट करके पूरा प्रोसेस और गाड़ी स्टार्ट करके आपको दिखाते चलते हैं। गाड़ी को कंप्लीट फिट कर दिए हैं, सिर्फ आपको स्टार्ट करके इसकी आवाज़ सुनाते चलें, क्योंकि जो प्रॉब्लम थी वो ठीक होती है नहीं। चलिए तो अब वो आवाज़ नहीं आ रही है, क्योंकि वो जो है क्लच हब की आवाज़ थी। फिलहाल दोस्तों असल में गलती जो है वो हमसे ही हुआ कि हमने क्लच हब को चेक नहीं किया, और चेक करके लगाते तो ये प्रॉब्लम आती नहीं। फिलहाल वीडियो में ये बताना था कि कभी भी किसी पार्ट्स को लगाते हैं तो एक बार पुराने से मिला के और मैच करके लगाएं, क्योंकि बाद में खोला बांधी में कई ऐसी प्रॉब्लम आती है, बार बार ऑयल को निकालना, क्लच पैकिन फटना, और भी एक ही बाइक को लेके नहीं बैठा जा सकता इतने टाइम के लिए। तो सिर्फ ये हमारी गलती थी। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पे अगर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लीजिएगा।